इसको हम जैसे उर्दू में मक्खी बोलते हैं, तो हम अपनी भाषा में कुकड़ी बोलते हैं। कुकड़ी। ये हमारे देखना चाहते हैं, बहुत सारे नाम है जो उर्दू में कुछ है, हमारे सराजी में कुछ है। इसको हम जो ये देखो आपको नाला दिख रहा है, इसको हम उर्दू में नाला बोलते हैं, लेकिन हम अगर अपनी सराजी भाषा में बोलना चाहेंगे तो इसको गढ़ बोलते हैं। गढ़। गढ़ गढ़। अच्छा, और कोई सब्जियां कोई इधर बनते हैं? सब्जियां यहाँ पे आपको मशहूर अभी दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, ये जो है किसरोड़ है, ठीक है। किसरोड़, इसको उर्दू में किसरोड़ बोलते हैं। उर्दू में बोलते हैं किसरोड़। और सराजी में क्या बोलते हैं? सराजी में, सराजी भाषा में हम इसको डिड बोलते हैं, डिड। आप सराजी में बात करिए, थोड़ा सराजी में हमें तारुफ कराइए। बोलते हैं हम उर्दू भाषा में बोलते हैं पालक, और हमारी भाषा में इसको हबलू बोलते हैं। सराजी में बातें करिए, हमें भी हाँ, इधर गल बुई ना रोड़ी जो है कहाँ से ब्याह चले तू? अच्छा अच्छा। लाड़ी वहाँ से बताया आया जान यार बुता आया वापस होने। अच्छा अच्छा। चला घर के साथ ही। अच्छा, एक भी टोपनी मेला कहना है उन्हें। टॉप मेले के पसंद जी है। अच्छा अच्छा। एक जो है अंकल साथ ही चाह